दादाजी, गले में खराश और खांसी के लिए मेरे को इस समय क्या करना चाहिए, मेरे को भी बता दो। आयुर्वेद के अनुसार इस समय एक बर्तन में गर्म पानी करके उसमें पुदीना और अजवाइन डालकर उसकी भाप को इनहेल करें। उससे काफ़ी लाभ मिलता है। दिन में ये कम से कम एक बार करें और इसके साथ लौंग का पाउडर बनाकर उसमें चीनी या शहद मिलाकर दिन में 2 से 3 बार लें। इससे गले की खराश दूर होती है। पर ध्यान रहे, ये सारे उपाय सिर्फ बचाव के लिए हैं, ये इलाज नहीं है। अधिक सिम्टम्स दिखने पर स्वास्थ्य विभाग या स्टेट हेल्पलाइन पर कॉल करें या 1075 पर डायल करके इन्फॉर्म करें। अधिक जानकारी के लिए आयुष मंत्रालय, स्वास्थ्य विभाग या भारत सरकार की वेबसाइट पर विजिट करें।